एक भूखा किसान गांव में बैठकर सारे आम खा जाता है। सारे आम खत्म हो जाते हैं। किसान गुस्से में अपने पैरट को पकड़ता है और चिल्लाकर बोलता है, जल्दी से मेरे लिए और आम लेकर आओ। तोता जल्दी से जाता है और एक आम का पेड़ लगा देता है। पेड़ को जल्दी से बड़ा करने के लिए उसमें दवाई डाल देता है। देखते ही देखते पेड़ बड़ा हो जाता है और उस पे बहुत सारे आम आ जाते हैं। तोता जल्दी से सारे आम तोड़ता है और एक बास्केट में भर के ले जाकर किसान को दे देता है। किसान आम खाकर बहुत खुश हो जाता है, लेकिन तोता अभी भी रो रहा था क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।